दोस्तों, आज मैं आप लोगों को गीगाबाइट H510 मदरबोर्ड है, ये पूरा असेंबल करके बताएंगे। सबसे पहले इसका CPU लगाएंगे। ये इसका लॉक है जहाँ प्रोसेसर लगाते हैं, ये निकाल लेंगे। ये इसमें i5 प्रोसेसर है, i5 11 जनरेशन 2.60 गीगाहर्ट्ज़, इसे निकाल लेंगे। और इसमें प्रोसेसर कट बना होता है प्रोसेसर का, ये देखिए, ये कट है, ये कट है, और ये सेम कट ये मदरबोर्ड में भी होता है। यहाँ कट होता है, यहाँ कट होता है, दोनों कट को मिला लेंगे और CPU अच्छे से बैठा लेंगे। ये देखिए, हमारा CPU लग गया। दोनों कट मिलना चाहिए आपस में, दोनों कट नहीं मिलेगा तो प्रोसेसर गलत लग जाएगा और फिर मदरबोर्ड का टेढ़ा हो जाएगा। इसलिए हम, और इसके बाद ये लॉक लगा देंगे CPU का, CPU हमारा टाइट हो जाएगा। उसके बाद ये है मदरबोर्ड CPU का फ़ैन। देखिए, फ़ैन में पेस्ट लगा हुआ है, इसलिए पेस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है हमें। ये देखिए, CPU फ़ैन लिखा हुआ है यहाँ पे, जहाँ CPU फ़ैन का ये प्लग लगाएंगे केबल, जिससे हमारा CPU फ़ैन चलेगा। ये देखिए, ये बैठा लिया हमने चारों साइड से अच्छे से, और इसको प्रेस करेंगे। देखिए, प्रेस करेंगे, ये हमारा लॉक नीचे से बैठ जाएगा अच्छे तरीके से। ये हमने बैठा दिया। ये देखिए, हमने सारे लॉक बैठा लिए। ये देखिए, सारे लॉक अच्छे से बैठ गए। 4 लॉक है, 4 लॉक अच्छे से बैठ गए। और ये जो केबल है वो हम यहाँ लगा देंगे। ठीक है, ये केबल हमारा लग गया। ये हमारे पास 8GB DDR4 क्रूसियल रैम है। देखिए, DDR4 2666 मेगाहर्ट्ज़। रैम निकल गया, रैम इसमें लगा लेंगे। ये जो कट है तो DDR4 का कट आपस में देख लेंगे, सही से लगाएंगे। और ये बैठ गया कट। दो रैम है 8GB का, 2 रैम लगा रहे हैं हम इसमें। रैम लग गया। 4 का कैबिनेट है, सब निकालेंगे। पॉलीथीन लगी हुई है, पॉलीथीन को हटा देंगे। देखिए, ये कवर खोल लेंगे मदरबोर्ड लगाने से पहले। ये बांध रखा है इसको, वायर वगैरह का, पावर केबल। और ये मदरबोर्ड में पेचेस लगेंगे, वो लगा हुआ है, इसे भी हम निकाल लेंगे। सारे पेच बाहर निकाल लेंगे, जो पेच लगेगा। कवर को पहले खोलना पड़ेगा हमें, जो बना हुआ है पहले खोल देंगे। भी लगा है।
हैं। सबसे पहले ये मदरबोर्ड के साथ ये मिलता है, जहाँ पे मदरबोर्ड का क्लिप वगैरह फंसेगा, इसमें साउंड वगैरह का ये लगाना पड़ता है इसके अंदर। स्विच लगा देंगे। ये 24 पिन कनेक्टर है, ये मदरबोर्ड में यहाँ लगी है, और ये 4 पिन का कनेक्टर है, वो यहाँ लगी है। ये HD ऑडियो केबल है, वो हम देखेंगे कहाँ लगा है। यहाँ लगी है कनेक्टर, ये लिखा हुआ है HD ऑडियो कनेक्टर। ये देखिए USB का है, ये USB लगी है। ये USB 3.0 का दे रखा है, ये USB 3.0 लग गया। हमें रीस्टार्ट पावर का बटन लगाना होगा, केबल लगाना होगा। ये देखिए पावर की केबल है। ये रीस्टार्ट का है, ये हार्ड डिस्क है। प्लस है, ये लेफ्ट साइड में लगेगा, और ये जो माइनस है वो राइट साइड में लगेगा। ये ग्राउंड है, लिख के दोस्तों अब इसे हम पैक कर लेंगे, पैक करके आपको डिस्प्ले चेक करा देंगे। मैं आपको डिस्प्ले चेक करके दिखाता हूँ। देखिए हमारा CPU ऑन हो गया, डिस्प्ले भी आ गया।